We also have Siddhant Chaturvedi. ये गली बॉय में डिवाइन बने थे, अभी करियर नेजी ज्यादा चल रहा है. लव यू मेरे भाई. सिद्धांत भाई, हाउ आर यू फीलिंग टुडे यार? फीलिंग गुड यार, मजा आ रहा है. भाई इनकी मूवी भी आ रही है कभी. प्रमोशन नहीं करना, मैं ऐसे ही आया हूँ, दोस्ती है. अरे थैंक यू सो मच ब्रो, आई थॉट यू वर अ क्लाइंट. नहीं फिल्म भी देख. वो मेरी दोस्ती यारी में आया. आपको माफिया मुंडीर पता है आपको? हाँ, तो कॉमेडी का भी एक होता था, एक माफिया मुंडीर. तो गुरसिमरन खंबा भाई के लिए एक बार डालिया. कैसा चल रहा है भाई? बहुत बढ़िया. You feel like crying? Why you feel like? For him? इतना भी खराब नहीं चल रहा है उनका. Just because he's at LATENT.